ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਉਹ ਅੱਜ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦੇ ਨੋਬਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ ਜੋ ਉਸਦਾ ਕੀ ਸਿੱਟਾ ਨਿਕਲੇਗਾ ਜਾਂ ਕੀ ਉਸਦਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਸਰ ਪਵੇਗਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਮਕਸਦ? ਦੇਖੋ, 4 ਜੁਲਾਈ 1955 ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ 1947 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸੂਬਿਆਂ ਦੀ ਵੰਡ ਹੋਈ ਆ, ਅਤੇ ਇਸ ਖਿੱਤੇ ਦੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਵੰਡ ਆ ਉਹ ਬੋਲੀ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਹੋਣੀ ਬਣਦੀ ਸੀਗੀ, ਪਰ ਭਾਰਤੀ ਸਟੇਟ ਵਿਪਰਵਾਦੀ ਸਟੇਟ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਜਹਿਨੀਅਤ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਹੱਕੀ ਮੰਗ ਸੀਗੀ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਅਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰ ਲਿਆ। ਅਤੇ ਵੇ ਜਦੋਂ ਇੱਥੋਂ ਮੂਵਮੈਂਟ ਉੱਠੀ ਆ ਅਤੇ ਇਹ ਮੰਗ ਉੱਠੀ ਵੀ ਇਹ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਬੋਲੀ ਦੇ ਆਧਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸੂਬਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਦਬਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਉਸ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ 4 ਜੁਲਾਈ 1955 ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਤੇ 1947 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹਮਲਾ ਉਹ ਬੋਲਿਆ ਗਿਆ, ਉਹਦੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ 68ਵੀਂ ਵਰ੍ਹੇਗੰਢ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਮਨਾਈ ਆ। ਅਸੀਂ ਹਰ ਸਾਲ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਰੱਖੀ ਸੀਗੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਦਿਨ ਆ 4 ਜੁਲਾਈ 1955 ਉਦੋਂ ਕੀ ਵਾਪਰਿਆ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਅੱਗੇ ਸਿੱਟਾ ਨਿਕਲਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਗੱਲ ਦਾ ਅੱਜ ਕੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਆ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਲੈਕਚਰ ਉਹ ਕੀਤੇ ਆ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸੁਬਾਹ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਸਕਦੀ? ਦੇਖੋ, ਇਹ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਦੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਦੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਆ, ਇਹ ਲਗਾਤਾਰ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡੀਅਨ ਸਟੇਟ ਆ ਇਹ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜਿਹੜੀ ਚੂੜੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਟਾਈਟ ਕਰ ਰਹੀ ਆ। ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੱਕੀ ਮੰਗਾਂ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਭਾਵਨਾ ਆ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਭਾਵਨਾ, ਉਹ ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਦਬਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਵੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਸੈਂਟਰਲਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਇੱਥੇ ਦੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਨਕਾਰਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਇੱਥੇ ਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਉਹ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਤੈਅ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਇੱਥੇ ਦੀਆਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੁਲਿਸ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਵੀ ਹੋਈਆਂ, ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਵੀ, ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜੀ NIA ਹੈ, ਨੈਸ਼ਨਲ ਇੰਡੀਅਨ ਏਜੰਸੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਹ ਕਰ ਰਹੀ ਆ। ਅਤੇ ਫਿਰ GST ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਸਾਰਾ ਮਾਲੀਆ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਗਏ ਕਰ ਲਿਆ। ਇਹ ਹੁਣ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸੂਬੇ ਦਾ ਮੰਤਵ ਸੀਗਾ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਬਣਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਇਲਾਕੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ, ਭਾਖੜਾ ਡੈਮ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ, ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਸਾਡਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਲਿਆ। ਇੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਅੱਜ 76 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਇਸ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਬਣਿਆ, ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਸਾਰੀ ਇੰਡੀਅਨ ਸਟੇਟ ਦੀ ਤਾਕਤ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਕਰਨ 'ਚ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ, ਅਤੇ ਇਹ ਕੋਈ ਅਤਕਥਨੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਫਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਭਾਈ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੋਰ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਖਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੰਬਾਕੂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਮਿਲਾ ਕੇ ਮਿਲਾਵਟ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਸ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਦੇਖੋ, ਇਹ ਇੱਕ ਬੜੀ ਮਤਲਬ ਨੀਵੇਂ ਪੱਧਰ ਦੀ ਗੱਲ ਆ। ਜਿੱਦਾਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਆ, ਆਵਾਜ਼ ਕੌਮ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਆ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀ ਇੱਕ ਹੈ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਲੜਦੇ ਨਾ, ਕੋਈ ਇਹ ਕੋਈ ਆਧਾਰ ਹੁੰਦਾ ਲੜਨ ਦਾ, ਕੋਈ ਇੱਕ ਪੈਮਾਨਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਟ ਕਰਨੀ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੈਮਾਨਾ ਆ ਬਹੁਤ ਡਿੱਗ ਚੁੱਕਾ ਇਹਨਾਂ, ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਵੀ ਇੱਕ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮਤਲਬ ਵਿਅਕਤੀ ਨੌਜਵਾਨ ਦੇ ਖਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤੰਬਾਕੂ ਆ ਉਹ ਸਾਡੇ ਗੱਲ ਆਮ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਖੀ ਸੁਣਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਗੁਰੂ ਦਾ ਘੋੜਾ ਵੀ ਤੰਬਾਕੂ ਦੇ ਖੇਤ ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ। ਕੀ 76 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਮੁਲਕ ਬਣਿਆ ਨੂੰ, ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਹੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵੀ ਸਿੱਖ
दे मर्यादा दे विच केड़ी चीज़ मतलब है केड़ी चीज़ नहीं है केड़ी चीज़ ना मर्यादा भंग हुंदी है। जबकि इन्हां नूं अपनियां सारियां गल्लां दा पता भी गऊ साडी माता आ फलाना साडा फलाना आ आह काम इदां आ उदां उहदे लई इन्हां ने गऊ सैस तक लाए होए आ। जिस तरीके दे नाल इह हिंदू दा कहना भी गऊ दा मीट खाणा साडे लई मतलब बहुत दुनिया दा सब तों वड्डा ही पाप ये मानते हैं ना तो ये कहें भी जे असी नहीं तो कोई भी नहीं तो इदा ही मतलब जो कहला ये तो भी बड़ा गुनाह आ सिख मतलब तंबाकू का सेवन करना तो उन्हों मतलब वो खाने वोदी रोटी च मा के ना ये बड़ी घटिया पद्धर दी ते बहुत माड़ी सिखा जलील करन ली सिखा गुलामी का धुर अंदर तक एहसास कराने के लिए ये सारी वो कार्रवाई कर रहे हैं जिहड़ी बिल्कुल भी बर्दाश्त योग नहीं है। भाई हरदीप सिंह निजर के कातल में अज घट्टो घट 15-20 दिन तो उत्ते हो गया तो यह की लगता भी कातल पिछे भी जो होया कातल वो पिछे भी इन्होंने सरकारों का ही हाथ आ। देखो जदों भी ये जिहड़ा एक लगातार सिलसिला चलिया मर्डरस का भावें भाई पंजवड़ का हो निजर का हो जिहड़े होर भी विदेशों कतल चले ये गल तो पक्की आ पे ये एक एजेंडे के तहत होए कतल आ कोई कुदरती वरतारे नहीं जा कोई निक्की मोटी रंजिश दे चलते नहीं होया पे कोई आपसी किसी की रंजिश सी ये पक्का एजेंसियों के हाथ एजेंसियों के किए हुए काम आ। दूसरी गल वो सिखा किसी भी पद्धर से किसी भी लैवल के उत्ते हुण उस स्पेस दे के राजी नहीं जिमें एक गल अक्सर दुनिया पद्धर से मशहूर सी जी बारे मुल्कों के गल कर आजादी है हुण इस तरीके दे नाल जिहड़े भी सिर कढ़दा आगू आ सिखां दे जिहड़े पंथ की आजादी की गल करन वाले आ उहनां नूं एक टारगेट किलिंग दे रूप दे विच जिहड़ा इहनां ने एक प्रोसैस शुरू किया आ उह सानूं इहें लगदा कि एजेंसियां दा एजेंडा आ भी सिख जिहड़ी लीडरशिप आ उहदे अंदर भी एक तरह की दहशतगर्दी जिहड़ी भर दो तां जो कदे भी अपने हक्की मंगां की गल करन ही ना। जो एक गिप्पी गरेवाल की फिल्म आई आ कैरी ऑन जट्टा 2 उस दे उत्ते भगवंत मान साहब आप ने जो वो सिनेमेघर के जाके तो उस तो बाद उन्होंने तारीफ कर रहे हैं कि इन्हों सिख नहीं दिख रहे। देखो ये चीज़ा तो दर्शाउंदियां आ कि किसी भी जिहड़ी कोई मतलब एक तरह का करिंदा है एक स्टेट का स्टेट उस बंदे नूं स्पेस दिंदी है जिहड़ी स्टेट के एजेंडे पर काम करे जदों ये फिल्मां नूं इंपोर्टेंस देन ते जिहड़े एडे एडे वड्डे घाण हो गए कौमां दे अंदर उन्हूं अखों परोखे कर देन बिल्कुल ही अणगोलिया कर देन इहदा मतलब उन्हां दे लई सिख एजेंडा नहीं है ना ही सिखां दे दर्द उन्हां दे एजेंडे ते वो ते अपनी लाइफ नूं अपनियां वजीरियां नूं इंजॉय कर रहे वो ते फिल्मां नूं इंजॉय करदे पए इत्थे बंदियां दीआं भावें जिंदगियां तबाह हो जाण साडे नौजवान नौजवान जिन्हां नूं कौम दा देश दा घरां दा हर चीज़ दा भविख गिणिया जांदा हज़ारां नौजवान चक चक के इन्हां ने सिर्फ अमृतपाल जां उहदे नाल दे 5-7 साथी नहीं आ सैकड़ों की गिणती दे विच जिहड़े हैगे आ नौजवान चक के इन्हां ने जेलां च डके हुए जिन्हां बारे बहुतियां नूं पता ही नहीं है अज सरकारां करदियां की पईआं आ बंदा चक्को वह भावें जिथे मर्जी जा के अपीलां दलीलां करी जाए स्टेट के कोल जां कानून दे विच इन्नियां कु चोर मोरियां आ तुसीं कर ही कुछ नहीं सकदे तुसीं घर बैठे हो ना मूव नहीं हिलाया तां वी सरकारां दे कोल प्रशासन दे कोल इदां दे रास्ते तुहाडे ते केस पा के रातों रात चक के लै जाणगे। वर्ल्ड की हिस्टरी के कितने अज तक दसो किताबा पढ़ने के उत्ते उम्र कैदा हुई हूँ इत्थे रह इत्थे की करोगे तुसी इस हकूमत नाल किदां लड़ोगे जिहदा कोई असूल ही नहीं जिंदगी का जां जिन्हां दे जिस तरीके नाल चलते आ ये तो बिल्कुल नेरगर्दी बन गई ना इस वेले जिहनूं कहिंदे कलयुग का पूरा पूरा पहरा दिख रहा इस वेले। पहलां चंडीगढ़ यूनीवर्सिटी के पंजाबी भाषा को हटाया गया सी ते हुण पटियाला यूनीवर्सिटी के भी पंजाबी भाषा को हटाया गया की लगता कि इत्थे हिंदू राष्ट्र आएगा जां की उन्हां दी सास्ता जो पंजाबी भाषा को हटाउण दे लई और एक थावां तों स्कूलां दे विचों ला लो जां यूनीवर्सिटीआं च ला लो कालजां चों ला लो वो पंजाबी भाषा को हटा रहे ने। देखो मैनूं तां ऐं लगदा कि हिंदू राष्ट्र ही आ तुसीं दसो इत्थे हिंदू राष्ट्र वाली कि गल जी हिंदू राष्ट्र वाली नहीं है सब कुछ तो हिंदू राष्ट्र वाले सिस्टम चलता पे मन मर्जी दे नाल जदों मर्जी जिहड़े संविधान नूं लैके कई लोग बड़े भावुक हो जाते कि जी साडा संविधान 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 का तो छड्डिया ही कख नहीं इन्होंने
ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੋਧਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅਤੇ ਦੱਸੋ ਸੰਵਿਧਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ 100 ਸਵਾ 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਵਾਰ ਸੋਧ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਕੀ ਉਹ ਰੂਪ ਰਹੂਗਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਅਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਬਣਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਕੀ ਕੌਮਾਂ ਆ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹਾਸ਼ੀਏ 'ਤੇ ਧੱਕੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤਾਂ ਪੱਲੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ। ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕਰਦੇ ਸੀ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ, ਹੁਣ ਉਹ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਵਾਲਾ ਵੀ ਸਿਸਟਮ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨੀ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਕੋਈ ਵੀ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਮੁਲਕ ਦਾ ਬਸ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜਦੋਂ ਹੁੰਦੀ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਕਾਨੂੰਨੀ ਲੜਾਈ ਲੜਦਾ, ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦੇਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਜਿਹਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਖੋਟ ਆ ਗਈ ਉਹ ਇਨਸਾਫ ਕਿੱਥੋਂ ਲਊਗਾ। ਜੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਖਿਆ ਸੀਗਾ ਉਸਦਾ ਕੋਈ ਸਿੱਟਾ ਨਿਕਲੇਗਾ ਬਾਈ? ਦੇਖੋ ਸਾਡਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹੀ ਮੋਟਿਵ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪ੍ਰਚਾਰੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੋਸਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਗੇ ਵੀ ਜੂਨ 1984 ਦਾ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਆ ਵੀ ਹਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਜੂਨ 84 ਜੇ ਹੋਇਆ ਜੀ ਹਮਲਾ ਕਦੋਂ ਕੀਤਾ ਭਾਰਤ ਨੇ? ਜੂਨ 84 ਕੀਤਾ। ਜਦਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਸੀ ਉਹ 1947 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਵਿਪਰਵਾਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਬਣਾ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹਦੀ ਜਹਿਨੀਅਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਛਾਣ ਸਕੇ ਇਹ। ਜੇ ਉਹਦੀ ਜਹਿਨੀਅਤ ਨੂੰ ਪਛਾਣਿਆ ਨਾ ਉਹ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਪਛਾਣਿਆ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੁਗਲਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੜੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੜੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵਿਪਰ ਜਿਹੜਾ ਹਿੰਦੂਵਾਦ ਭਾਰਤੀ ਸਟੇਟ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੜਿਆ ਨਾ ਉਹਦਾ ਯੋਧਾ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਨੰਗਾ ਕੀਤਾ। ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਨਾਹ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਂਪ ਲਈ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹਿੰਦੂ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਆ ਇਹ ਕੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਮੁਲਕ ਵੱਖਰਾ ਕੱਢ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਧੋਖਾ ਖਾ ਗਏ, ਅਸੀਂ 90% ਹੀ ਗਨਾਨੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਅਸੀਂ 90% ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝ ਲਿਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਹੱਕ ਮਿਲ ਜਾਣੇ ਆ। ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜਦੋਂ 2 ਮਹੀਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿੱਖ ਇੱਕ ਜਨੈਮ ਪੋਸ਼ਾ ਕੌਮ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਮੋਟਿਵ ਇਹੀ ਆ ਵੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਪਤਾ ਲੱਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਸਟੇਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸਿੱਖਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਉਹਦੀ ਨੀਤੀ ਕੀ ਆ। ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਅੱਜ 76 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੁਲਕ 'ਚ, ਉਹਦੀ ਨੀਤੀ 'ਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਦਲਾਅ ਆ, ਕੋਈ ਬਦਲਾਅ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਹ ਉੱਪਰੋਂ ਉੱਪਰੋਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਪੁਚਕਾਰ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਕੋਈ ਮੰਗ ਨਾ ਉੱਠੇ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗੱਲ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਧੇ ਅਸਿੱਧੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸਟੇਟ ਦੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੀ ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੁਬਾਰਾ ਸੋਚਣ। ਇਹ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ ਕੌਮੀ ਘਰ ਦੀ ਗੱਲ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਜਾਂ ਇੱਕ ਕਿਸੇ ਧੜੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਪੂਰੀ ਕੌਮ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਦੀ ਗੱਲ ਆ। ਭਲਾ ਕੌਮ ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਵੱਸਦੀ ਹੋਵੇ, ਕੈਨੇਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੀ ਭਾਵਨਾ ਦੀ ਗੱਲ ਆ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਧੁਰੇ 'ਚ ਪਈ ਹੋਈ ਗੱਲ ਆ ਵੀ ਕੌਮ ਦਾ ਰਾਜ, ਕੌਮ ਬਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਸਰਵਾਈਵ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਫਲਸਫਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਦੱਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਅੱਜ ਇਹ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇਹ ਏਕਤਾ ਵਿਹਾਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਾਬਾ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕਾਬਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਡਾ ਉੱਥੋਂ ਰੱਦ ਕਰਤਾ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਰੇ ਫੈਲੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਜਾਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ, ਮੈਸੇਜ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਸ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦੇ ਕੇ ਇਹ ਕਹਿਤਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਹਾਂ। ਜੇ ਨਾਲ ਸੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅੱਜ ਆਏ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ? ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਬਦਲ ਕੇ ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਲਈ ਫਿਰ ਉਹ ਅਖਬਾਰਾਂ 'ਚ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਦਿੰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਆ, ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦਿੰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਾਉਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਜੇ ਨਾਲ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅੱਜ ਆਏ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹ? ਇਹ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨਾ ਇਹ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਸੰਦ ਟੂਲ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ, ਇਹ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਆ। ਇਹ ਹੁਣ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਇਹ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਰਹੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਜਥੇਦਾਰ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਇਹ BJP ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ BJP ਦਾ ਏਜੰਡਾ ਕੀ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਸੇਮ ਏਜੰਡਾ ਜੋ 4 ਜੁਲਾਈ 1955 ਨਹਿਰੂ ਕਾਂਗਰਸ ਤੋਂ ਸੀਗਾ ਉਹਦਾ ਏਜੰਡਾ ਸੀ, ਜੋ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਕਾਂਗਰਸ ਤੋਂ ਸੀਗੀ ਉਹਦਾ ਏਜੰਡਾ ਸੀਗਾ, ਅੱਜ BJP ਦਾ ਵੀ ਉਹੀ ਏਜੰਡਾ ਆ, ਸਿਰਫ ਸ਼ਕਲਾਂ ਬਦਲੀਆਂ ਆ
पार्टियां बदलियां पर सिखां दे खिलाफ जिहड़ी उह नीति नहीं बदली, पंजाब दे खिलाफ जिहड़ी इन्हां ने नीति अपनाई हुई आ उह नहीं बदली। जिद्दां असीं सुबह आया सानूं भी प्रशासन बन्नियों रोकिया गया, कितना कितने लगता कि जो पत्रकार ने मीडिया वाले ने उन्हां दी भी आवाज़ नूं दबिया जा रहा। हाँ बिल्कुल, ये गल देखो तुहाडे वर्गे पत्रकार बहुत घट रह गए। असी पिछले साल जो प्रोग्राम करते सीगे ना तो उदों बहुत सारे पत्रकार आते सी, हुण उन्हां ने माहौल इदां बनाता। असी पिछे जे देखिया जो अमृतपाल के उत्ते कार्रवाई हुई है उदों जिहड़े पंथक मीडिया सीगा जिहड़ा एक आजाद मीडिया सी उहनूं दबाया गया, जां दबा के जां उन्होंने बिठा लिया गया, जां उन्होंने सरकार दे पक्ष च रिपोर्टिंग करन दे लई मतलब उन्होंने मना लिया गया। तो अज मैनू बड़ी खुशी आ तुसी आए आ, होर भी एक दा चैनल वाला आया आ, पर ये सारा जिहड़ा यही बदलाव आ जिहड़ा ये कहिंदा सी ना भगवंत मान बदलाव आ। भगवंत मान तो एक आप वह टूल आ जिहड़ियां तुसी पहलां भी गल कीती वी, ये फिल्मां देख रहा जिस पंजाब कंगाली ते खड़ा होवे बर्बादी ते खड़ा उन्हूं फिल्मां सुझदियां। किन्ने मुद्दे आ साडे जिहड़ी उह पंजाबी यूनिवर्सिटियां दी उह गल कर रहा, उत्थे बदलाया जा रहा उत्थे विषय नूं साडे नूं। ये बाकी स्टेटां दे विच जा के हिंदी बोल रहा, हिंदी दे बोर्ड लवा रहा ये, ते ये सरकार जिहड़ी धोखा दे रही है पंजाब दे लोकां नूं। उन्होंने एक होर भी बयान दिता सी जो कच्चे अध्यापक ने उन्होंने भी पक्के कर दिता, तो अज उन्हां दीआं पग्गां लाईआं जा रही ने ते साडियां मावां भैणां नूं पैरां दे विच लताड़िया जा रहा गा, इस नूं किवें देखदे हो? देखो ये बहुत ही गलत गल आ। मैं वह सारा वाक्य जिहड़ा है ना अलग अलग मैं वो वीडियोज़ देखियां, एक बीबी रोंदी हुई कह रही सी भी 5500 मैनू मिलता मैं अपने दो बच्चे किद्दां पाला। ये गल देखो बहुत मतलब वो मूँह तो ही सारी सच्चाई दिस रही है। वाकई अज के इन्नी महंगाई के युग के एक 5500 लेंदा वो दोनों खरे हसबैंड वाइफ ही सके किद्दां घर चल सकता? ये धोखा दे रहा भी असी पक्के कर ले। पक्के करन दा मतलब ये आ भी जेड़े रैगूलर अध्यापक आ उन्हां दे मुकाबले उन्हां नूं स्केल तनखाहां सारा कुछ मिले, तो जे तुसीं उन्हां नूं 5500 रख के ही उन्हों को भी इन्हां नूं पक्के करता तो ये एक मजाक हो गया। तुसीं देखो गैर पंजाबियों इत्थे नौकरियां मिल रही आ, बड़े बड़े अहुदियां ते बिठाया जा रहा, तो जेडे पंजाब दे आम गरीब देखो जिहड़ी उत्थे सारे असी देखे जां वो सारे गरीब सीगे जां वो मिडल क्लास सीगे। अज कल मतलब अज की डेट दे विच तां बड़ा औखा हो रहा, जिहड़ियां नौकरियां साढ़े हिस्से आईया भी आ वह भी सानू मतलब इदां खेतां च दड़ा दड़ा के कटना है कुटना। ये तो जिहड़ा इत्थे दा प्रशासन आ उहदे ते क्वेश्चन मार्क लगता भी ये किहड़े संविधान दे अंडर ये सारा कुछ कुट मार कर रहे आ। ये तो मतलब असी जो होंगे सी ना वो फिल्मों च देखते होंगे भी वह प्रदर्शन करते गोरे कुटते आ वह पुलिस ना कुटदी, ये तो उहदे नालों भी ज़्यादा मतलब खतरनाक हो गया, उहदे नालों भी जिहड़ा दिल दहलाऊ गल हो गई आ। तां मेरा आखिरी सवाल है तो कितना कितने भगवंत मान साहब भी कहिंदे आ कि मैं पंजाब दा पोता खेतों का पोता, तो जो सिख ने अपना सिख राज मंग रहे ने कितना कितने गुरद्वारा साहब की बेअदबी लैके सिखां नूं जद कहा जा रहा भी तुसी खालिस्तानी हो तुसी वक्खवादी हो, तब सिख ने जो अपना राज मंग के अपनी अड साइड दे उत्ते जो पंजाब नूं वक्खरा करके खालिस्तान बनाना चाहते आ, तो वह कह रहे हैं कि भी असी सरकारां कह रही ने भी असी नहीं बनने देवांगे, तो अपने नौजवानों नूं जेलों के अंदर सुट्टा जा रहा, उसनों किवें देखदे हो? तुसीं एक गल देखो ये कहिंदे भी खालिस्तान असी नहीं बनाना बनन देना ना। 1947 दे विच ये आज़ादी आई है ना, ये विप्रवाद की जो स्टेट बनी, जे इन्हां दे मन साफ हुंदे जे ये वाकई मतलब देश नूं देश समझदे हुंदे एकजुटता रखनी चाहुंदे हुंदे ते ये फिर जिहड़े जिन्ने राइट्स बनदे सीगे ये दिंदे, ठीक है ना। पाणियां दा अधिकार साडे तो हुंदा, बोली दे आधार दे उत्ते सूबा बनदा, ठीक है ना, सारा खिता साडा हुंदा, ठीक है ना, इत्थे दे सोर्स सारे साडे को हुंदे, साडी जिहड़ा वाघा बॉर्डर इधर ही साडा वो
अगले 50 स्टेट मतलब मुल्कां 'च साडा व्यापार हुंदा, ठीक है ना। जे ये सारा कुछ साढ़े को हुंदा, ठीक है ना, फिर मतलब ये गल आ भी फिर ये इलाका खुशहाल होना सीगा, ठीक है ना। फिर इत्थे सिखां दे बोलवाले होने सीगे, सिखां दा जिहड़ा फलसफा वो इस इत्थे खित्ते ते लागू होना सीगा। पर इहनूं बड़ी गहराई नाल समझण दी लोड़ आ। जिहड़ा जिहड़ी विचारधारा ने 1947 दे विच डेमोक्रेसी लोकतंत्र धर्म निरपक्षता का जिहड़ा बुरका पा के वह होंद च आए आ, वह असल च विप्रवादी हिंदुत्व आ, जिहड़ा कि अपने तो अलावा किसी भी कौम नूं देखना जिहड़ा आ वह नहीं मंगदा। तुसीं देखो पिछले 76 सालां दे विच इन्हां ने कश्मीरियां नाल की कीता, नागियां नाल की कीता, मिजोरम, असम, तमिल, दलित जिहड़े शड्यूल ट्राइब्स आ, होर मतलब बहुत सारिया जड़िया रह गई हो गई, उन्होंने इन्होंने की किया, इन्होंने उन्होंने बोलियां मार दित्तियां, उन्होंने कल्चर मारता, उन्होंने सभ्यता नष्ट करता, उन्होंने आर्थिक सोर्स खत्म करते, उन्होंने जी आर्थिकता सीगा उन्हों सट पचाई आ। हुण तुसीं देखदे ही पे ना मणिपुर दे विच की कुछ हो रहा, तो ये अमरीका दे टूर लाण डे आ, ये इन्ने सीरीयस आ, इन्हों मतलब अपने मतलब सूबियां दे इशूज़ नूं लैके गल हुण जिथे तक गल जा चुकी आ। सिख एक बार धोखा खा चुके आ, हुण सिख धोखा नहीं खाणगे, तिख सिख स्ट्रगल कर रहे आ, ये साडी एक पोलीटिकल स्ट्रगल आ, ते असी अपना खिता चाहुंदे आ, असी चाहुंदे इत्थे दे जिन्ने कुदरती सोर्स आ साडा राज होना चाहिए। दूसरी गल, सिखां दा इन्ना सुनहरी ते इन्ना सोहना फलसफा आ जिहदे विच हिंदू भी सरवाइव कर सकदा, जिहदे विच मुसलमान भी रह सकदा, होर भी रह सकदा। साडे वल्लों अज तक पूरा इतिहास आ, कदी भी असी मतलब किसी ते भी मजहब करके उहदे उत्ते हमला नहीं कीता अज तक कदी भी पूरी हिस्टरी दे विच। जे असी मुगलां नाल भी लड़े हाँ तो उन्होंने जबर ते जुलम के खिलाफ लड़े हाँ, असी उन्होंने उहदे करके, असी मुसलमान होण करके नहीं उहदे लड़े, उहदे नाल लड़े, ठीक है ना। ये जिहड़ा असी जिद्दण खालिस्तान होगा इत्थे मुसलमान भी रहूगा, इत्थे हिंदू भी रहूगा, इत्थे जिहड़ा कोई होर होगा वह भी रहूगा, उहदी उन्नी शान होगी जिन्नी साडी शान होगी। तो इन्हां ने तो जिद्दण दा इन्हां ने मुल्क बनाया, किहड़ा धरती उत्थे जिथे इन्हां ने कतलेआम नहीं किया, कितें दलितां दा, कितें मुसलमानां दा, कितें सिखां दा, कितें कश्मीरियां दा, किहड़े बंदे नहीं मारे इन्हां ने पिछले 76 सालां 'च? यही तो कुछ करन डे ओ ये, ते नारा दिंदे एकता अखंडता दा, मतलब जिहड़ा एकता अखंडता दा मतलब तुसीं सारियां कौमां तबाह हो जाण, ते एकता अखंडता किहदी आ? ओह तो इन्हां दी आ, है ना, विप्रवादी जिहड़े हिंदूतवी हैगे इन्हां दी आ एकता अखंडता। इहदे 'च कहिंदे हामी भरो, भला तुहाडा सारा कुछ गवा जावे, ये गल्लां 'च असीं बिल्कुल विश्वास नहीं करदे। असी अपना पंजाब, पंजाबी बोलदे इलाके, साडे पाणी, साडी राजधानी, ये सारा खिता साडा पंजाब दे लोकां दा आ, ये उहनां नूं सारिआं नूं उठण दी लोड़ आ। ते ये जिहड़ा गैर पंजाबी दिनों दिन पंजाब दे उत्ते हावी हो रहा, ये पंजाब गौरमेंट नूं भी सोचण दी लोड़ आ। जद बाकी स्टेटां दे विच उन्होंने कानून बनाए हुए आ, उन्होंने नौकरियां नूं लै के बनाए आ, उत्थे जमीनां नहीं खरीदण नूं बनाए हुए आ, होर कई तरह के उन्होंने कानून बनाए हुए भी, किन्ने प्राइवेट सैक्टर च भी किन्ने को मतलब फैक्ट्रियां च काम कर सकते आ। तो फिर पंजाब नूं की होया, पंजाब की सरकार क्यों नहीं बना सकती? जिहड़ा बाहरों जिन्ना गैर पंजाबी आंदा, कोई उहदे उत्ते फिल्टर नहीं लगा होया भी वह क्रिमिनल आ, वह किहड़ी बीमारी तो पीड़ित आ। वह सानू तो कई क्वेश्चन कर देंगे भी तुसी नहीं कनेडा अमरीका जाने, असी कनेडा अमरीका च उन्होंने टर्म कंडीशन जो है पूरियां करके जाने, असी ए नहीं भी इतों रात को झोला चुकया तो सवेरे अमरीका, तो उत्थे दे असी स्टेटस नू मेनटेन करते हैं, साढ़े मैडिकल होंगे, साड़ी एजुकेशन का होंगे, साढ़े मतलब हर चीज़ वो अपने हिसाब न देखते दे, जाके उस मुल्क जाने असी। तो इतने की फिल्टर आ, इतने जेड़ा उठता आंदा वो ना उन्हूं भाषा का हुंदा ज्ञान, ना इतने की पॉलिटिक्स का ज्ञान हुंदा, दूसरे दिन आके इतने आधार कार्ड बना लेंदा अगला।
आने वाले समय के पंजाब के लोगों का पंजाब के उत्ते किस तरह का राइट रह जूगा, ना इन्हों को नौकरियां होनगियां, ना इन्हों को लेबर होगी, जमीन वो खरीद लेंगे आल के, तो मतलब फिर पंजाब के लोग इतने करूंगे की, फिर आपे ही प्रवास होगा। ये भगवंत मान कहिंदा ना भी वो बाहरों भी आएंगे, सब लतीफे छड्डन डिया बंदा, क्योंकि सारी उम्र हासे मजाक दी गल्लां कीतियां, तो वो राजनीति भी वह हासे मजाक च चलाण डिया। बड़े गंभीर मुद्दे आ। आखिर दे विच नौजवानी ते पंजाब दे लोकां नूं की सुनेहा देना चाहोगे? देखो पंजाब दे लोकां नूं और नौजवानी नूं यही बेनती आ कि सब तो पहला जेकर असीं अपनी ये सोच नूं चेंज करिए भी मैं की लैणा, जब तक असीं ये चीज़ नहीं ना छड्डदे तद तक साडा बचाव कदे नहीं हो सकदा। जिहड़ा कहिंदा मैं की लैणा, उहदे जुत्ती सब तो वध फिरदी हुंदी है। जिहड़ा अगे हो के कुछ करदा है ना, उहदा तां भावें बचाव हो जावे, क्योंकि जदों कोई अगे हो के करदा सरकारां जाणदियां हुंदियां कि इहनूं कोई समझ आ, ये अवेयर आ, ये जाणदा आ। जिन्हें कख नहीं लैना हुंदा ना, उहनूं कख नहीं पता हुंदा, जुत्ती उहदे वध फेरदी सरकार, वो सौखा रगड़िया जांदा। सगों सानूं अपनियां जिम्मेदारियां ते अपने फर्ज पछाणने चाहीदे आ। सिखां दे अंदर ते वैसे एक प्रत्या कि सिख दीआं दो रहणियां हुंदियां, एक उहदी पंथक रहणी हुंदी है, एक उहदी शख्सी रहणी हुंदी, जिहड़ा उहदा परसनल जीवन है। पर पंथक तौर दे उत्ते फिर उहने कौमी जिहड़े कार्ज हुंदे उह करने हुंदे, जिवें असीं अपने कारोबार करदे नाल नाल अपने रिश्ते नाते सब कुछ निभाउने, अपनी जिम्मेदारियां निभाउंदे ना, इदां ही जिंदगी जींदे जींदे असीं जिहड़े कौमी फर्ज हुंदे उह वी निभाउणे हुंदे। लोकी कहिंदे अज कल सिर्फ घर बनाउण तक रहीए, बाकी साडे ते जदों साडे ते कोई परचा पै जावे फिर असीं जणे खणे नूं गालां कढ़दे आं भी साडे नाल नहीं खड़े आ, ते जे किसे होर ते पिया असीं कहिंदे यार मैं की लैणा, मैं कदों जावां किसे दी लड़ाई दे विच। तो सानूं जिहड़ियां आप दीआं जिद्दां असीं निजी लड़ाइयां दे विच दुनिया दा साथ भालदे ना, तो सानू दुनिया की लड़ाई दे विच भी अपना साथ देना पैना, ये जरूरी है। अपने जेडे कौमी फर्ज बनते हैं नौजवानों वो भी नाल नाल निभाने चाहिए, नाल नाल अपने जेडे है फ्यूचर दे प्लैनिंग जिथे असी अपने बच्चों की प्लैनिंग करते हैं उत्थे असी अपने राज भाग की भी प्लैनिंग करिए। वाहिगुरु जी का खालसा जी, वाहिगुरु जी वाहिगुरु जी की फतह।